बिल्कुल सिंपल वेबसाइट पर आ जाना है, क्योंकि आपको बस सिर्फ अपनी चेक ही तो करनी है कि आपके कितने वर्ड पर मिनट है। तो आपको लिखना है टाइपिंग टेस्ट NAVEDX और ओके कर देना है। फिर पहले ही वेबसाइट लिंक मिलेगा, आपको उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको 4 ऑप्शन मिलेंगे, 1 मिनट, 2 मिनट, 3 मिनट, 5 मिनट। आपको बिल्कुल क्लीन इंटरफेस मिलेगा। आपको सिर्फ जैसे कि हम डेली 1 मिनट की प्रैक्टिस करते हैं, चलो 1 मिनट पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हमें अपना वो मिल जाएगा जो हमें टाइप करना है। तो यहाँ पर इसकी प्रैक्टिस करते हैं। राइट अर्ली समटाइम्स इवन लेट सून नाउ हियर तो सच मोस्ट मस्ट डार्क possible still generally see me quite rich rather as international the way that देखो अब मेरी यहाँ पर आई है 30 वर्ड पर मिनट और 85 एक्यूरेसी है, 5 वर्ड इनकरेक्ट है और करेक्ट वर्ड है 30 वर्ड। टोटल वर्ड मैंने टाइप किए हैं, मैंने यहाँ पर 35 वर्ड टाइप किया है, जिसमें से 5 वर्ड इनकरेक्ट है। और ड्यूरेशन कितना है, टेस्ट का ड्यूरेशन है 1 मिनट। और आप जैसे अनदर टेस्ट टाइप करेंगे तो यहाँ पर होम पेज पर आ जाएगा। यहाँ पर देखेंगे आपको फिर से 4 ऑप्शन मिलेंगे, बिल्कुल क्लीन मिलेंगे। आपको कोई सा भी क्लिक कर देना है। जैसे 2 मिनट पे क्लिक करते हैं, यहाँ पर गौर से देखना है, यहाँ पर टेक लिखा है। तो यहाँ पर ना 30,000 वर्ड है, यानी कि एक डिक्शनरी में अगर आप 3,000 वर्ड याद करते हैं तो आपको बिल्कुल वो लैंग्वेज पूरी याद होती है। पर इसमें पूरे 30,000 वर्ड है, हमेशा डिफरेंट आएंगे। वर्ड आ गया जैसे कि जब भी डिफरेंट आएंगे, हमेशा के लिए डिफरेंट वर्ड आएंगे। यानी कि आपको बिल्कुल सेम वर्ड की प्रैक्टिस कराई जाएगी। यहाँ पर बिल्कुल डिफरेंट वर्ड की प्रैक्टिस कराई जाएगी, जो कैसे किसे लिखा जाता है। और आपको यहाँ पर पूरा रिजल्ट मिलता है कि आपको कितने एक्यूरेसी है, आपको क्या क्या सही करना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग। विजिट दिस वेबसाइट, ओनली सर्च टाइपिंग टेस्ट NAVEDX और एंटर। आपको कहीं ना कहीं पर ये मिल जाएगी। यहाँ पर गौर से देखना HTTPS typingtest.navedx.com और इस पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे बहुत सारे। थैंक यू फॉर वॉचिंग।